हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को ये बताने वाला हूं कि दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत ही ज़्यादा कम हो गया है तो आप अपने फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ को इंक्रीज किस तरीके से कर पाओगे, यानी किस तरीके से बढ़ा पाओगे। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा, अगर आप जब न्यू फ़ोन लेते हो, जब नया नया फ़ोन लेते हो तो आपके फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल सही चलता है। जैसे जैसे आपका फ़ोन पुराना होता जाता है वैसे वैसे आपके फ़ोन का स्पीकर भी कम होता जाता है, आपके फ़ोन का स्पीकर भी डैमेज हो जाता है। अब आपको ऐसा लग रहा होता है कहीं हमारे फ़ोन का स्पीकर ख़राब तो नहीं हो गया, कहीं हमारे फ़ोन का स्पीकर को बनवाना तो नहीं पड़ेगा, ठीक तो नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों, मैं आप सभी को ऐसा वीडियो में एक ट्रिक बताऊंगा जिसके मदद से आप अपने फ़ोन के स्पीकर को इंक्रीज कर पाओगे एंड बढ़ा पाओगे। जैसा कि आप सभी को पता ही होगा, आप यूट्यूब पे सॉन्ग सुनते हो या यूट्यूब पे वीडियो देखते हो या तो फिर आप किसी से कॉल करते हो तो अगले पर्सन्स का जो आवाज़ है वो बिल्कुल कम सुनाई देता है, बिल्कुल धीमा सुनाई देता है। तो ऐसे में आपको मैंने एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जो कि 100% वर्क करता है। पहले आप हमारी इस वीडियो को देख लीजिए, तभी आप लोग हमारे कमेंट में जाकर जवाब दीजिएगा कि ये वीडियो आप लोगों के लिए कैसा रहा। तो दोस्तों, चलिए इस वीडियो में जानते हैं आखिर आप अपने फ़ोन के स्पीकर के आवाज़ को कैसे इंक्रीज कर पाओगे एंड कैसे बढ़ा पाओगे। तो इस वीडियो में जानने से पहले इस वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दिए गए इस बेल आइकन को ऑल के ऊपर प्रेस कीजिए। तो दोस्तों देखिए, उनके लिए सबसे पहले आप सभी को क्या करना है। देखिए, आप सभी का ऐसा हो रहा है कि आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत ही ज़्यादा कम है। अगर आप यहाँ से वॉल्यूम बिल्कुल ही इस तरीके से तेज़ भी कर देते हो, इस तरीके से जो है आप अपने फ़ोन का वॉल्यूम बिल्कुल तेज़ कर देते हो, फिर भी जो है आपको आवाज़ कम सुनाई देता है। सॉन्ग का आवाज़, कॉलिंग का आवाज़, हर कुछ जो है वो कम सुनाई देता है। तो देखिए दोस्तों, उनके लिए सबसे पहले आप सभी को अपने फ़ोन में जो है प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। जैसे प्ले स्टोर ओपन कीजिएगा तो यहाँ पे आप सभी को सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको सर्च करना होगा वॉल्यूम बूस्टर, है ना। आप सभी को ध्यान से किस एप्लीकेशन को सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद ये वाला वॉल्यूम बूस्टर एप्लीकेशन आ जाएगा। तो इस एप्लीकेशन को आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल यानी कि डाउनलोड कर लेना है। तो ऑलरेडी मैं डाउनलोड कर रखा हूँ, तो यहाँ से मैं इस तरीके से बैक चले आता हूँ। दोस्तों, मैं आपको ये भी बता देता हूँ, आपके पास कोई भी कंपनी का फ़ोन है, वो वीवो, ओप्पो, रियलमी या तो फिर कोई भी कंपनी का फ़ोन, अपने किसी भी फ़ोन में जो है इस ट्रिक को इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने फ़ोन का जो स्पीकर इंक्रीज कर सकते हैं, अपने फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, इस एप्लीकेशन को जैसे ओपन कीजिएगा तो आपके सामने इस तरीके से परमिशन मांगे तो अलाउ कर देना है। जैसे आपने अलाउ कर दिया तो यहाँ पे कुछ ऐसा वाला इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या करना है, देखिए यहाँ पे आप सभी को दिख रहा होगा एक सेटिंग का लोगो, है ना। आप सभी को ध्यान से आपको ये सेटिंग करना होगा, तभी आप अपने फ़ोन के स्पीकर को बढ़ा सकते हो और अपने फ़ोन के स्पीकर को इंक्रीज कर पाओगे। तो जैसे आप इस सेटिंग को ओपन कीजिएगा तो यहाँ पे काफ़ी सारा ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप सभी को क्या करना है, यहाँ पे आप सभी को इस सेटिंग्स जो लिखा हुआ है, इस सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे इनके ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे नीचे में दिख रहा होगा मैक्सिमम अलाउडेड बूस्ट, है ना। आप सभी को मैक्सिमम अलाउडेड बूस्ट के ऊपर आप सभी को क्लिक कर देना है। जैसे इनके ऊपर आप सभी लोग क्लिक करते हो तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से परसेंट दिया जाता है, 10, 20, 30, 40, 50, 100, 100 तक का ये दिया गया है। तो कुछ लोग जाते हैं कि दोस्तों हम अपने फ़ोन का स्पीकर को बिल्कुल ही इंक्रीज कर लेते हैं। देखिए यहाँ आप कुछ हद तक इस इंक्रीज कर सकते हैं। 100 कीजिएगा तो काफ़ी ज़्यादा आपके फ़ोन का स्पीकर बढ़ जाएगा, आपके फ़ोन का स्पीकर तेज़ हो जाएगा। तो ऐसे में आपके फ़ोन का स्पीकर जो है ख़राब होने का चांसेस बढ़ जाता है। तो यहाँ पे आपको मेरे ख्याल से जो है यहाँ पे 80% रखना है ना। आप सभी को देखिए 60% होगा तो यहाँ पे आपको 80% पे सिलेक्ट कर लेना है। कुछ इस तरीके से आप सभी को अपने फ़ोन के स्पीकर को बढ़ाने के लिए 80% ही रखना है। अगर आप उससे ज़्यादा करते हो तो इसका जिम्मेदार आप होंगे और आपके फ़ोन का स्पीकर डैमेज हो सकता है एंड ख़राब भी हो सकता है। तो यहाँ पे 80% ही रखना है तो आपका सही रहेगा। बैक आ जाना इस तरीके से। बैक आ जाने के बाद अब आपको यहाँ पे छोटी सी एक सेटिंग करना होगा। यहाँ पे आप सभी को बूस्ट लिखा हुआ आ रहा है ना, बूस्ट, इनको आप सभी को क्या करना है दोस्तों, 20 यहाँ पे 20% ही रखना है। देखिए कुछ इस तरीके से 20% ही रखना है। अगर आप इससे ज़्यादा करते हो तो आपके फ़ोन का स्पीकर ख़राब हो सकता है, डैमेज हो सकता है। तो आप लोगों को अपने फ़ोन को स्पीकर को नुकसान नहीं करना है। यहाँ पे आप सभी को जो है यहाँ पे
20% ही रखना है। इतना ही काम करने के बाद आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो काफ़ी ज़्यादा जो है तेज़ हो जाता है एंड काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। आपके फ़ोन का जो आवाज़ है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब आप किसी से भी कॉल कीजिएगा, किसी यूट्यूब पे सॉन्ग सुनिए, वीडियो देखिए, तो आपके फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल सही चलेगा और आप जो है काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाओगे मेरे इस वीडियो को देखने के बाद। अगर आपको लगा है तो आप लोग हमारी इस वीडियो में ये कमेंट जरूर कीजिएगा कि यह वीडियो आप लोगों के लिए कैसा रहा और ये ट्रिक कैसा रहा। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।